नमस्कार दोस्तों। आप पांडवों की ओर से बाकी योद्धाओं ने भी अपने अपने शंख बजाए। नकुल, सहदेव, शिखंडी, धृष्टद्युम्न, काशीराज और राजा द्रुपद सबने मिलकर पूरे कुरुक्षेत्र को शंखों की आवाज से भर दिया। ये सिर्फ शंख की गूंज नहीं थी, ये था धर्म, साहस और एकता का संदेश। हर योद्धा ये दिखा रहा था कि हम सच्चाई की राह पर हैं और पूरी तैयारी में हैं। इससे हमें सीखने को मिलता है, जब हम सच्चाई की राह पर होते हैं और धर्म के साथ होते हैं तो शंख की गूंज जीत बन जाती है। जय श्री कृष्णा।